كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار. محترم سامعین، محشر کے احوال کے متعلق ہماری گفتگو جاری ہے. دو درس اس سے قبل آپ کے سامنے ہو چکے ہیں اور آج محشر کے احوال کے متعلق تیسرا درس ہونے جا رہا ہے، جس میں بفضلہ تعالی ہم حساب، میزان اور کوثر سے متعلق گفتگو کریں گے. کل بات یہاں پہ ختم ہوئی تھی کہ میدان محشر میں تمام لوگ پریشان حال ہوں گے، سختی میں اپنا وقت کاٹ رہے ہوں گے، گرمی کی تمازت اتنی ہوگی کہ پسینہ انسان کے جسم سے اس قدر بہے گا کہ کسی کے ٹخنوں تک، تو کسی کے گھٹنوں تک، تو کسی کی کمر تک، تو کسی کے سینے تک، تو پھر کسی کے منہ کو لگام دے رہا ہوگا. اس حال میں تمام انبیاء علیہم السلام سے لوگ باری باری گزارش کریں گے کہ وہ اللہ تبارک و تعالی کے حضور جائیں اور یہ سفارش اور شفاعت کریں کہ محشر کی ان سختیوں کو ختم کر کے حساب کا معاملہ شروع کیا جائے. الغرض تمام انبیاء علیہم السلام اللہ تبارک و تعالی کے حضور سفارش اور شفاعت کرنے سے انکار کر دیں گے. انکار کی وجہ یہ ہوگی کہ اس روز اللہ تبارک و تعالی اس قدر غضبناک ہوگا کہ اتنا غضبناک وہ نہ کبھی پہلے ہوا تھا اور نہ کبھی آئندہ ہوگا. تمام انبیاء علیہم السلام خود کے متعلق اس لیے ڈرتے ہوں گے کہ آج اللہ اس قدر غضبناک ہے کہ کہیں وہ ہمارے خلاف ہی فیصلہ نہ کر دے. بالآخر بات نبی علیہ السلام تک پہنچے گی. آپ علیہ السلام کہیں گے کہ ہاں میں یہ کرتا ہوں، اور نبی علیہ السلام اللہ تبارک و تعالی کے عرش سے چمٹ جائیں گے اور پھر اللہ تبارک و تعالی کے حضور سجدہ ریز ہو جائیں گے. اللہ رب العزت آپ علیہ السلام کو اپنی بڑائی کے وہ کلمات سکھائے گا جو کلمات اس نے اس سے قبل کسی کو نہیں سکھائے. ان کلمات کے ذریعے سے نبی علیہ السلام شفاعت کریں گے، سفارش کریں گے، جس کی بدولت اللہ تبارک و تعالی حساب شروع کرے گا. حساب کیا ہے؟ تو حساب کہتے ہیں میدان محشر میں اللہ تبارک و تعالی کے حضور بندوں کا لایا جانا اور ان سے ان کے اعمال کے متعلق گفتگو ہونا. جو کچھ ان لوگوں نے ماضی میں کر رکھا تھا اللہ تبارک و تعالی اس کے متعلق ان سے سوال جواب کرے گا یا انہیں ان کے اعمال یاد دلائے گا، اور پھر ان کے اعمال کی بدولت ان کا فیصلہ ہوگا. میدان محشر میں سارے کے سارے لوگ لائے جائیں گے اور سب کو اللہ تبارک و تعالی کے حضور آنا ہوگا اور حساب دینا ہوگا. اللہ کے حضور وہ جو آئیں گے اس کی کیفیت کیا ہوگی؟ تو جتنے لوگ ہیں سارے کے سارے اللہ تبارک و تعالی کے حضور صف بنائے کھڑے ہوں گے، وہ نہ بے ترتیب ہوں گے اور نہ ہی کوئی آگے بڑھنے کی جرت کرے گا. ماضی کے درس میں بتایا گیا تھا کہ فرشتے وہ بھی اللہ تبارک و تعالی کے ڈر سے صف بندی میں چپ چاپ کھڑے ہوں گے، حتیٰ کہ فرشتوں کے سردار جبریل علیہ السلام بھی بات کرنے کی سکت نہیں رکھتے ہوں گے. اور اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں یہ بیان کیا وَتَرَى كُلَّ أُمَّةٍ جَاثِيَةً، آپ ہر امت کو گھٹنوں پر بیٹھے ہوئے دیکھو گے. ساری امتیں، سارے لوگ اللہ تبارک و تعالی کی حیبت سے، اس کے غصے کی وحشت سے سارے کے سارے اپنے گھٹنوں پر بیٹھ جائیں گے. اور اس کے بعد اللہ نے کہا
كل أمة تدعى إلى كتابيه, کہ ہر گروہ اپنے نام اعمال کی طرف بلایا جائے گا, اسے اس کا حساب دینا ہوگا. اليوم تجزون ما كنتم تعملون, تم جو کچھ کیا کرتے تھے آج اس کا تمہیں بدلہ دیا جائے گا. ہر انسان کا عمل اس کے سامنے رکھ دیا جائے گا, اس نے جو کچھ کیا ہوگا, جتنی اچھائیاں ہوں گی اس کے سامنے آ جائیں گی, جتنی برائیاں ہوں گی ساری کی ساری اس کے سامنے آ جائے گی. اللہ تبارک و تعالی نے کہا وَوُضِعَ الْكِتَابِ فَتَرَ الْمُجْرِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا فِيهِ وَيَقُولُونَ يَا وَيْلَتَنَا مَا لِهَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً إِلَّا أَحْصَاهَا. مجرموں کے سامنے جب ان کا نام اعمال پیش کیا جائے گا, کتاب رکھی جائے گی, تو وہ ڈرتے ہوئے دیکھیں گے اور کہیں گے کہ یہ کیسی کتاب ہے, اس کتاب کا کیا معاملہ ہے. لا يغادر صغيرة ولا كبيرة الا احصاها, نہ یہ کوئی چھوٹا معاملہ چھوڑتی ہے نہ بڑا معاملہ چھوڑتی ہے, اس نے ہماری ساری زندگی لکھ رکھی ہوئی ہے. مجرم تعجب کرتے ہوں گے کتنی چھوٹی چیز لکھی جائے گی. اللہ تبارک و تعالی نے کہا فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. کوئی آدمی مثقال جتنا خیر کرے گا وہ اسے دیکھ لے گا, اور کوئی آدمی مثقال جتنا برا کام کرے گا تو وہ بھی اسے دیکھ لے گا. مثقال کسے کہتے ہیں؟ تو ایک تفسیر تو ہے رائی کا دانہ, دوسری تفسیر ہے کہ ہوا میں اڑنے والی دھول. کہ اگر کوئی انسان ہوا میں اڑنے والے دھول کے ایک, اسے کیا کہیں گے, کہ ذرہ نہیں کہا جاتا اسے, ذرے کا وزن ہوتا ہے, تنکا بھی نہیں کہا جا سکتا, آدمی اس پہ ذہن دوڑائے, میں آپ لوگوں کو یہی بتانا چاہ رہا تھا, نہیں کہہ سکتے. جو دھول ہوا میں اڑتی ہے اسے کچھ نہیں کہہ سکتے, ہم اس کا کوئی وزن نہیں کر سکتے, اس کا حساب نہیں لگا سکتے. اللہ تبارک و تعالی نے کہا فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره, جو مثقال کے ذرے جتنا بھی خیر کا کام کرے گا وہ اسے دیکھے گا, جو مثقال کے ذرے جتنا برا کام کرے گا وہ بھی اسے دیکھ لے گا. جو تو ہوا میں اڑنے والی دھول کا ایک باریک سا ذرہ ہی کہیں اسے, تو وہ بھی عمل ایک آدمی اپنے نام اعمال میں کل قیامت کے دن دیکھ لے گا. اور جب اللہ تبارک و تعالی نام اعمال لوگوں کے سامنے لائے گا تو ان نام اعمال کو سامنے رکھتے ہوئے ان کے درمیان میں عدل و انصاف سے فیصلہ کیا جائے گا, کسی پر ذرہ برابر بھی ظلم نہیں ہوگا. اللہ تبارک و تعالی نے کہا وَالْآخِرَةِ خَيْرُ لِمَنْ اتَّقَى وَلَا تُظْلَمُونَ فَتِيلًا, ڈرنے والوں کے لیے آخرت بہتر ہے, وہ فتیل جتنا بھی ظلم نہیں کیے جائیں گے. فتیل کسے کہتے ہیں؟ تو کھجور کی گٹلی پر باریک سا جو دھاگا ہوتا ہے, ایک ہوتا ہے قطمیر, کھجور کی گٹلی پر آنے والا سفید پردہ, ایک ہوتا ہے فتیل, اس پردے کو جوڑنے والا جو باریک سا تاگا ہوتا ہے, اللہ تبارک و تعالی نے کہا کہ کل قیامت کے دن کوئی آدمی اس باریک سے تاگے جتنا بھی ظلم نہیں کیا جائے گا. اس قدر انصاف کے ساتھ اللہ تبارک و تعالی لوگوں کے درمیان میں فیصلہ کرے گا. اللہ تبارک و تعالی نے کہا یا عبادی انی حرمت الظلم علی نفسی وجعلته بینکم محرما فلا تظالموا, اے میرے بندو میں نے خود پر ظلم کو حرام کر دیا, میں نے تمہارے درمیان میں بھی ظلم کو حرام کر رکھا ہے, لہذا آپس میں ایک دوسرے پر زیادتی مت کرو, ایک دوسرے پر ظلم مت کرو. اور حقوق العباد کے جو معاملات ہوں گے ان کا پورا پورا انصاف ہوگا. جو انسان لوگوں کے ساتھ زیادتی کرے اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن اسے اس کا بدلہ دلائے گا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا من ضرب بصوت ظلما اقتص منه يوم القيامة, کہ جو آدمی ایک کوڑا ظلمن کسی کو مار دے, ناحق مار دے, اللہ تبارک و تعالی کل قیامت کے دن اس سے اس کا بدلہ دلوا دے گا. اور انصاف کا یہ عالم ہوگا کہ یہ تو انسان ہے,
अगर किसी जानवर ने किसी दूसरे जानवर पर ज़्यादती की होगी तो अल्लाह तबारक व तआला उसका भी बदला दिलवा देगा। जानवर जिन पर शरीयत नाफिज नहीं है लेकिन बावजूद उसके अगर किसी ने किसी पर ज़्यादती की होगी, एक सींग वाली बकरी ने बेसिंग बकरी को मारा होगा, अल्लाह तबारक व तआला कल क़यामत के दिन बेसिंग बकरी को सींग दे देगा, सींग वाली बकरी को बेसिंग कर देगा, सींग वाली बकरी से कहेगा कि अब तुम इसे मारो और अपना बदला पूरा कर लो। तो जो जानवर जिन पर शरीयत नाफिद नहीं, अल्लाह तबारक व तआला उनको भी इंसाफ दिलाएगा। जानवरों के मजलूम को अल्लाह तबारक व तआला कल क़यामत के दिन क़ुव्वत देगा, बदला लेने की ताकत देगा। तो मैं और आप, जिसे अल्लाह तबारक व तआला ने उम्मत मुहम्मदिया में से बनाया, जिस पर शरीयत नाफिद फरमाई, तो मेरा और आपका मामला हुकूकुल इबाद में किस कदर सख्त होगा, मैं और आप इसे बड़े अच्छे अंदाज से समझ सकते हैं। और जब अल्लाह तबारक व तआला मैदान महशर में लोगों के दरमियान फ़ैसला करता होगा तो उस वक्त एक का जुर्म दूसरे पर नहीं डाला जाएगा, जिसने जो किया है उसी को भुगतना पड़ेगा, उसी को हिसाब देना पड़ेगा, उसी को आगे की मंजिलें झेलनी पड़ेगी। अल्लाह तबारक व तआला ने कहा वला तकसिबु कुल्लु नफ्सिन इल्ला अलैहा वला तज़िरु वाज़िरतुन विज़्रा उख़्रा, जो नफ्स जो कमाएगी उसका बोझ उसी पर होगा, दूसरे का बोझ किसी और पर नहीं डाला जाएगा। हाँ, लेकिन एक मसला मैं और आप ये समझ लें, अगर आदमी खुद गुनाह करता है तो उसे खुद ही उसका मुआमला झेलना होगा, उसका गुनाह किसी और पर नहीं डाला जाएगा, या सामने वाला गुनाह करता है तो सामने वाले का गुनाह इस पर नहीं डाला जाएगा। ये कब तक? जब तक ये गुनाह का ताल्लुक सिर्फ अपनी ज़ात से रखे। जब ये खुद भी गुनाह करे और सामने वाले को गुनाह की दावत दे, तो फिर सामने वाला जब जो गुनाह करेगा तो उसका भी गुनाह इस इंसान पर पूरा पूरा लाद दिया जाएगा। और इसे देखकर जितने लोग गुनाह में मुलव्वस होंगे, ये जितने लोगों को गुनाह का रास्ता बताएगा, सारे के सारे लोगों का गुनाह और पूरा पूरा गुनाह अल्लाह तबारक व तआला बताने वाले के कंधों पर लाद देगा, और सबको जितना अदाब होगा, सबके जितना अदाब इस अकेले इंसान को अल्लाह तबारक व तआला देगा। नबी अलैहिस्सलाम ने कहा कि मन दआ इला हुदन कान लहू मिन अल अज्र मिस्ल उजूरी मन तबिअहु, जो आदमी हिदायत की तरफ बुलाए तो अमल करने वाले को जितना सवाब मिलेगा, हिदायत की तरफ बुलाने वाले को भी उतना ही सवाब मिलेगा। लायनकुस मिन उजूरिहिम शैआ, अमल करने वालों के अज्र से कोई कमी भी नहीं होगी, उसे भी पूरा पूरा दिया जाएगा, बतलाने वाले को और हिदायत का रास्ता दिखाने वाले को भी पूरा पूरा अज्र दिया जाएगा। वमन दआ इला बलालतिन, और जो आदमी गुमराही की तरफ बुलाए, गुनाह की तरफ बुलाए, तो अमल करने वाले को जितना गुनाह मिलेगा इस इंसान को भी उतना ही गुनाह मिलेगा। लायनकुसु मिनल आज़ामी शैआ, नबी अलैहिस्सलाम ने कहा कि सामने वाले के गुनाहों से कमी भी नहीं होगी, ना इसके गुनाहों में कमी करके इसके कंधों पर इसका गुनाह लादा जाएगा, नहीं, जितना गुनाह उसे मिलेगा उतना ही गुनाह इसे मिलेगा। इसलिए कि ये अच्छाई का रास्ता भी दिखा सकता था, नहीं, इसने बुराई का रास्ता दिखाया, इसने इस ज़मीन में बुराई को जन्म दिया, इसने बुराई फैला दी, अल्लाह तबारक व तआला की ज़मीन पर इसने फसाद बरपा कर दिया। तो जो आदमी खुद बुरा काम करे तो उसका गुनाह उसी को भुगतना होगा, उसका नतीजा उसी को झेलना होगा, और जो आदमी खुद के साथ साथ दूसरों को भी गुनाह की तरफ खींचे तो फिर उसे खुद का भी गुनाह झेलना होगा और जितने लोगों को उसने बुलाया है उन तमाम का भी गुनाह झेलना होगा। और ये क़यामत का दिन ऐसा दिन है कि उसमें कोई किसी के काम आने वाला नहीं है, कोई काम नहीं आएगा। अल्लाह तबारक व तआला ने कहा फ़इदा जाअतिस साख्खा, जब क़यामत का दिन आ जाएगा, यौम यफिर्रुल मरउ मिन अखीह, आदमी अपने भाई से भागेगा, व उम्मिही व अबी, माँ से भागेगा, बाप से भागेगा, व साहिबती ही व बनी, बीवी से भागेगा, बच्चों से भागेगा, वो किसी के करीब आना नहीं चाहेगा, किसी को अपना करीब करना नहीं चाहेगा, वो किसी के करीब जाना नहीं चाहेगा, इसलिए कि उस दिन वो सबको पहचानता होगा, लेकिन बावजूद उसके वो किसी के करीब इसलिए जाना नहीं चाहेगा कहीं अल्लाह तबारक व तआला उसके मुतालिक इससे बाज पुरस न कर ले, या वो इसके मुतालिक अल्लाह तबारक व तआला के हुदूर शिकायत न कर दे, या वो इससे नेकियां ना मांग ले। हर आदमी अपने मामले में मगन होगा, उसे अपनी फिक्र होगी, वो अल्लाह तबारक व तआला से
खुद की जात के लिए डर रहा होगा। अल्लाह ने कहा वला युसअलु हमीमुन हमीमा, करीबी दोस्त दोस्त के मुतअल्लिक भी सवाल नहीं करेगा। आज दुनिया में इंसान दोस्त के लिए क्या कुछ नहीं कर देता, वो दोस्ती निभाने की खातिर रिश्तेदारियों को दूर कर देता है, दोस्ती निभाने के खातिर कई नौजवान तो माँ बाप को भी दूर कर रहे हैं, दोस्ती निभाने के खातिर अल्लाह तबारक व तआला के हुदूद को पामाल किया जा रहा है, दोस्ती निभाने के खातिर अल्लाह की इबादतों को तरक किया जा रहा है, ये दोस्तियाँ यहीं रह जाएंगी। अल्लाह ने कहा वला युसअलु हमीमुन हमीमा, कोई दोस्त किसी दोस्त के मुतालिक सवाल नहीं करेगा। हाँ, कौन सी दोस्तियाँ बाकी रहेंगी, कौन किसके करीब आएगा? अल्लाह ने कहा अल-अखिल्लाउ यौमा इज़िन बअदुहुम लिबअदिन अदुवुन इल्लल मुत्तकीन। अल्लाह ने कहा जितनी भाईचारगियाँ हैं, जितनी कुर्बतें हैं, कल क़यामत के दिन सब के सब एक दूसरे के दुश्मन बने हुए होंगे, कोई किसी से मोहब्बत की तवक्का नहीं रखेगा, दुश्मन होंगे, भागेंगे, एक बात थी दुश्मन बने होंगे, अदुव अल्लाह ने कहा दुश्मन होंगे, किसके अलावा? इल्लल मुत्तकीन, जो मुत्तकी लोग होंगे, मिलेंगे अल्लाह के लिए मिलेंगे, अलग होंगे अल्लाह के लिए अलग होंगे, एक दूसरे से मोहब्बत करेंगे, अल्लाह तबारक व तआला के लिए मोहब्बत करेंगे, दूसरे को हिदायत की तरफ बुलाएंगे, गुनाहों से रोकेंगे। तो ये जो नेकी वाली दोस्तियां हैं कयामत के दिन यही बाकी रहेंगी, इनके अलावा दूसरी तमाम दोस्तियां, दूसरी तमाम भाईचारगियां, तमाम रिश्तेदारियां दुश्मनियों में बदल जाएगी। और जो आदमी इस दुनिया में लोगों का हक मारने वाला होगा, लोगों को सताने वाला होगा, उन पर जुल्म ज़्यादती करने वाला होगा, अल्लाह तबारक व तआला इनके दरमियान में ऐसा फ़ैसला करेगा कि जालिम से नेकियां लेगा और मजलूम को दे दिया करेगा। अगर इसकी नेकियां ख़त्म हो जाए तो फिर मजलूम के गुनाह निकालेगा, जालिम के कांधों पर डाल देगा। ये आदमी जो कि जन्नत में जाने के करीब था, जुल्म ज़्यादती की वजह से, ज़ुबान के गलत इस्तेमाल की वजह से इसकी नेकियाँ ख़त्म हो जाएगी, जिस जिस पर दुनिया में इसने ज़्यादती कर रखी थी उन तमाम के गुनाह इसके कांधों पर पड़ जाएंगे, और फिर अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से इसे खींचते हुए जहन्नम में ढकेल दिया जाएगा। नबी अलैहिस्सलाम ने क्या कहा, अतदरूना मल मुफ्लिस, क्या तुम जानते हो मुफ्लिस कौन है, गरीब फ़कीर खल्लाश कौन है? सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमईन ने कहा अल मुफ्लिसु फीना मन ला दिरहम लहू वला मता, हम में तो मुफलिस वो है जिसके पास दिरहम और दिनार ना हो, साजो सामान ना हो, ज़िंदगी गुजारने के लिए सही से माल ना हो। नबी अलैहिस्सलाम ने कहा कि नहीं, मेरी उम्मत का मुफलिस वो है जो कल क़यामत के दिन आएगा तो नमाज के साथ आएगा, बिसलातिन वसियामिन वज़कातिन, नमाज रोज़े ज़कात के साथ आएगा, लेकिन उसका मामला क्या होगा, कद शतम हाज़ा वज़रब हाज़ा वक़द्फ हाज़ा वअकला माला हाज़ा। नबी अलैहिस्सलाम ने कहा कि इतनी नेकियाँ होंगी, रोज़े होंगे, ज़कात होंगे, सदक़ात होंगे, नमाजें होंगी, लेकिन इसकी कमी क्या होगी कि दुनिया में किसी को गाली दिया होगा, किसी पर इल्ज़ाम लगाया होगा, किसी पर तोहमत बांधी होगी, किसी को मारा होगा, किसी का खून बहाया होगा। अल्लाह तबारक व ताला क्या करेगा कि इस इंसान को खड़ा करेगा, इसकी नेकियाँ मजलूमों को अता करता जाएगा, नेकियां ख़त्म हो जाएगी, मजलूमों की लाइन उनकी फहरिस्त अभी बाकी होगी, अल्लाह तबारक व ताला कहेगा कि इन मजलूमों के गुनाह निकालो और इस जालिम के कांधों पर डालते चले जाओ, मजलूमों से गुनाह लेते जाएंगे और इस जालिम के कांधों पर गुनाहों को लाद दिया जाएगा। नबी अलैहिस्सलाम कहते हैं फयुक्दफु फिन्नार, इस इंसान को जहन्नम में फेंक दिया जाएगा। और इसी तरह अल्लाह तबारक व ताला क़यामत के दिन हिसाब किताब के वक्त अपनी रहमतें भी दिखाएगा, अल्लाह तबारक व ताला कुछ लोगों के गुनाह मुआफ़ कर देगा। नबी अलैहिस्सलाम ने कहा कि कल क़यामत के दिन एक आदमी जो जहन्नम से सबसे आखिर में निकाला जाएगा, अल्लाह तबारक व ताला उसे अपने सामने हाजिर करवाएगा और फरिश्तों से कहेगा कि इसके बड़े गुनाह छिपा दो, इसके छोटे छोटे गुनाह इसके सामने पेश करो। छोटे छोटे गुनाह इंसान के सामने पेश किए जाएंगे, वो हर गुनाह का इकरार कर लेगा और उसे ये लगता होगा कि बस वो तबाह होने वाला है, इसके छोटे गुनाह ही इतने हैं कि अल्लाह तबारक व ताला इसे जहन्नम के गढ़ों में ढकेल देगा। अल्लाह तबारक व ताला उस इंसान से कहेगा
कि हमने तुम्हारे गुनाहों को नेकियों में बदल दिया। तो आदमी अल्लाह तबारक व तआला की इस रहमत को देखकर कहेगा कि इलाहल आलमीन, मेरे और भी गुनाह थे जो मैंने कर रखे थे, वो मैं अब यहाँ नहीं देख रहा हूँ। नबी अलैहिस्सलाम ने इस हदीस को सुनाया तो आप मुस्कुरा दिए कि अल्लाह तबारक व तआला की कितनी रहमत है। तो जहाँ अल्लाह तबारक व तआला लोगों के साथ सख्ती करेगा, वहीं अल्लाह तबारक व तआला कुछ लोगों के गुनाह माफ़ करेगा और कुछ लोगों की गुनाहों को नेकियों में बदल देगा। अल्लाह ने कहा कि इल्ला मन ताबा व आमना व आमिला अमलन सालिहा, ये नेकियों में गुनाह बदले जाने की शरायत अल्लाह ने बयान की है। इल्ला मन ताबा व आमना व आमिला अमलन सालिहा फाउलाइका युबद्दिलुल्लाहु सय्यिआतिहिम हसनात। अल्लाह ने कहा जो ईमान लाए, तौबा करे, अमल सालिह करे, ईमान, पिछले गुनाहों पर तौबा और आगे की ज़िंदगी में नेक अमल, जो इन तीनों चीज़ों पर बाकी रहे, साबित कदम रहे, अल्लाह तबारक व तआला ने कहा फाउलाइका युबद्दिलुल्लाहु सय्यिआतिहिम हसनात, यही वो लोग हैं जिनके गुनाहों को अल्लाह तबारक व तआला नेकियों में बदल देगा। तो मुझे और आपको इसी ख्वाहिश और कोशिश में रहना चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला हमें भी उस गिरोह में शामिल कर दे जिनके गुनाह नेकियों में बदल दिए जाते हैं। लेकिन ये कब होगा? जब हम तौबा, ईमान और नेक अमल पर साबित कदम रहेंगे, ज़िंदगी में अल्लाह तबारक व तआला के ज़ात पर ईमान लाएंगे, उसके तकादों को पूरा करते रहेंगे, तौबा करते रहेंगे, इस्तग़फ़ार करते रहेंगे, गुनाहों पर रोते रहेंगे और जो ज़िंदगी बची है उसमें नेक अमल करते रहेंगे, कभी अल्लाह तबारक व तआला के रास्ते की नाफरमानी नहीं करेंगे। और इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला बाज़ लोगों को बिला हिसाब किताब जन्नत में दाखिल कर देगा। नबी अलैहिस्सलाम ने कहा कि मेरी उम्मत से 70,000 लोग ऐसे होंगे जिसे अल्लाह तबारक व तआला बिला हिसाब किताब जन्नत में दाखिल कर देगा, जिससे किसी तरह की गुफ्तगू नहीं होगी। वो सीधे मैदान महशर में आएंगे और अल्लाह तबारक व तआला उनके लिए जन्नत के दरवाजे खोल देगा। वो कौन लोग हैं? तो नबी अलैहिस्सलाम ने कहा हुमुल्लज़ीना ला यततय्यरून वला यक्तवून वला यस्तरकून, ये वो लोग हैं जो बदचुगुनी नहीं लेते, ना ही आग से अपने जिस्म को दागते हैं और ना ही दूसरों से रुकिया तलब करते हैं। इनकी तीन सिफात नबी अलैहिस्सलाम ने बताई, यानी ये हमेशा अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात पर तवक्कुल करने वाले होते हैं, चाहे इनकी ज़िंदगी में कितनी ही बड़ी परेशानी क्यों ना आ जाए, वो कभी फाल खुलाने के लिए बैठ नहीं जाते, वो अल्लाह तबारक व तआला के हर फैसले से राज़ी हो जाते हैं और तकलीफ़ न बर्दाश्त करते हुए अपने जिस्म को आग से दागने के लिए नहीं निकल जाते, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला से उस मर्ज़ के दूर होने की दुआएँ करते हैं और जो जायज़ तरीक़े हैं उनसे अपना इलाज करने की कोशिश करते हैं। वला यस्तरकून, रुकिया तलब नहीं करते। उलमा ने इसमें दो अक़वाल बयान किए हैं। एक कौल ये है कि वो कुरान हदीस के अलावा किसी और से रुकिया नहीं करवाते, यानी कुरान हदीस का रुकिया करवाते हैं, लेकिन उलमा का दूसरा गिरोह कहता है वो सामने से भी किसी को नहीं कहते कि मुझ पर ज़रा पढ़ कर दम कर दीजिए। वो इस कदर अल्लाह तबारक व तआला की दात पर ईमान रखने वाले होते हैं, तवक्कुल करने वाले होते हैं। तो जिसके अंदर ये तीन सिफात आ जाए, ना वो कभी बदगुमानी करें, फाल निकालें, और ना ही अपने जिस्म को दागें, और ना ही रुकिया तलब करें, तो ये तीन सिफात वाले लोग वो हैं जिसे अल्लाह तबारक व तआला कल क़यामत के दिन बग़ैर हिसाब व किताब जन्नत में दाखिल कर देगा। और इसी तरह मैदान महशर में बहुत सारी चीज़ें हिसाब के वक्त गवाहियाँ देंगी। अल्लाह तबारक व तआला जब लोगों का हिसाब लेगा तो जब अल्लाह से और बंदे के दरमियान गुफ्तगू होगी तो उस गुफ्तगू के वक्त अल्लाह तबारक व तआला अपनी हुज्जत तमाम करने के लिए कई अलग अलग चीज़ों से और कई अलग अलग लोगों से गवाहियां दिलवाएगा। हालांकि अल्लाह तबारक व तआला अगर फ़ैसला कर दे तो ये बात काफ़ी थी, लेकिन अल्लाह का अदल व इंसाफ देखिए, इंसाफ में उसका कमाल देखिए कि वो लोगों पर हुज्जत को तमाम करने के लिए, दलीलों को मुकम्मल करने के लिए कई मुख्तलिफ गवाहियाँ उन पर लाएगा। सबसे पहले अम्बिया अलैहिस्सलाम गवाही देंगे। अल्लाह तबारक व तआला ने कहा, ये बड़ी सख्त आयत है, नबी अलैहिस्सलाम के सामने जब इस आयत की तिलावत की गई
तो आप अलैहिस्सलाम ज़ारो क़तार रोने लगे और आपने इस आयत के बाद तिलावत को रोक दिया। अल्लाह ने कहा फ़कैफ़ इज़ा जिना बिन कुल्ली उम्मतिन बिशहीद व जिना बिका अला हाउलाई शहीदा। उस वक्त लोगों का क्या हाल होगा जबकि हम हर उम्मत पर एक गवाह लाएंगे, हर उम्मत पर एक गवाह लाएंगे, व जिना बिका अला हाउलाई शहीदा, और हर गवाहों पर हम आपको गवाह बना कर लाएंगे। इस सिलसिले में अबू सईद खुदरी रदी अल्लाह तआला की एक रिवायत है, आप कहते हैं क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला उम्मतों से सवाल करेगा कि बताओ तुमने ईमान क्यों नहीं लाया, तुमने नेक अमल क्यों नहीं किया, क्या मैंने तुम्हारे पास नबी रसूल नहीं भेजा था। वो कहेंगे कि अल्लाह हमारे पास कोई नबी और कोई रसूल नहीं आया था। अल्लाह तबारक व तआला नबियों को और रसूलों को बुलाएगा और बुलाकर पूछेगा कि बताओ क्या तुमने मेरी बात इन तक नहीं पहुँचाई। नबी और रसूल बोलेंगे कि इलाहल आलमीन जो कुछ तुमने हमें दिया था हमने इस उम्मत तक पहुंचा दिया। सारे अंबिया अपना हाथ झाड़ देंगे, इन तमाम पर नबी अलैहिस्सलाम को बुलाया जाएगा, आप अलैहिस्सलाम आएंगे और अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर ये गवाही देंगे कि इलाहल आलमीन इन तमाम अंबिया ने अपना हक अदा कर दिया। अब जिसने अमल न किया हो, जिसने ईमान न लाया हो, वो उसका खुद जिम्मेदार है। तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम अलग हो जाएंगे, क्या हाल होगा, कोई इनकी सिफारिश करने वाला नहीं होगा। अल्लाह तबारक व तआला ऐसे गिरोह से हमारी हिफाजत फरमाए। ये इंसान तब भी मानने वाले नहीं है, ये अल्लाह तबारक व तआला से हट धर्मी करेंगे, कहेंगे कि इलाहल आलमीन ये तो बाहर की गवाहियां हैं, मेरी गवाही मुझसे होनी चाहिए, मैं अपने हाल को ज्यादा जानता हूं। अल्लाह तबारक व तआला उसके बाद क्या करेगा, अल्यौम नख्तिमु अला अफवाहिहिम व तुकल्लिमुना अयदीहिम व तशहदु अर्जुलुहुम बिमा कानू यक्सिबून। अल्लाह ने कहा आज के दिन हम तुम्हारे मुंहों पर मोहर लगा देंगे, तुम बात नहीं कर सकोगे। क्या होगा, इंसान का हाथ बोलेगा, उसके पांव उसके खिलाफ गवाही देंगे, वो जो कुछ करता था, जो कुछ गुनाह के काम थे, ये हमारा जिस्म ही हमारे खिलाफ गवाही दे देगा। एक और जगह अल्लाह तबारक व तआला ने कहा यौम तशहदु अलैहिम अलसिनतुहुम व अयदीहिम व अर्जुलुहुम बिमा कानू यअमलून, कि उस दिन इंसान की जुबान, इंसान के हाथ और उसके पैर उसके खिलाफ अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर उन सब बातों की पोल खोल कर रख देंगे जो वो दुनिया में किया करता था। और एक जगह अल्लाह तबारक व तआला ने कहा हत्ता इदा मा जाऊहा शहीद अलैहिम समअहुम व अबसारहुम व जुलूदहुम बिमा कानू यअमलून व क़ालू लिजुलूदहिम लिमा शहिदतुम अलैना अंतकन क़ालू अंतकन अल्लाहु अल्लज़ी अंतक कुल शय। अल्लाह ने कहा जब ये मुजरिम मैदान महशर में आएंगे तो अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर इनके कान, इनकी आँखें और इनकी जिल्द गवाही देगी, उस बात के मुतालिक इनकी तमाम बातें खोल कर रख देगी जो ये दुनिया में किया करते थे। अब ये मुजरिम अल्लाह के हुजूर अपने जिस्म को कोसेगा, अपने आदा पर बद्दुआ करेगा, उनसे कहेगा कि वकालो लिजुलूदिहिम लिमा शहिदतुम अलैना, इंसान अपनी जिस्म से कहेगा, अपनी जिल्द से कहेगा कि तुमने मेरे खिलाफ क्यों गवाही दे दी, मैं तो तुम्हें बचाने की कोशिश कर रहा था, मैं अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर झूठ इसीलिए कह रहा था कि तुमसे अदाब दूर कर दिया जाए, लेकिन हमारा यही जिस्म अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर कल क़यामत के दिन गवाही देगा। और हमारे जिस्म में सबसे पहले जो चीज़ गवाही देगी वो हमारी रान होगी। अल्लाह तबारक व तआला हमारे मुंह पर मोहर लगाएगा तो हमारे करतूतों के मुतालिक, हमारे दुनिया की कबाहतों, गंदगियों और खलवतों के गुनाहों के मुतालिक हमारी रान अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर अपनी ज़ुबान खोलेगी और अल्लाह तबारक व तआला से हमारी सारी चीज़ें कह सुनाएगी। अल्लाह तबारक व तआला उस नाजुक मरहले से हमारी हिफाजत फरमाए। इलाहल आलमीन हमारे लिए खैर की गवाहियां बना दे, खैर की सिफारिशें बना दे, खैर की शिफायतें बना दे। इलाहल आलमीन
इन ख़तरनाक गवाहियों से, सिफारिशों से हमारी हिफाजत फरमा। इसी तरह मुअज़्ज़िन का मामला होगा, मुअज़्ज़िन जब मैदान महशर में आएगा हिसाब देने के लिए, नबी अलैहिस्सलाम ने कहा इन्ना अतवला अन्नास अअनाकन यौमल क़ियामा अल मुअज़्ज़िनून, कल क़यामत के दिन सबसे ऊंची गर्दन वाला मुअज़्ज़िन होगा। और जब मुअज़्ज़िन मैदान महशर में लाया जाएगा, नबी अलैहिस्सलाम ने कहा कि इसकी आवाज़ जहाँ तक जाती होगी, मुअज़्ज़िन की आवाज़ जहाँ तलक जाती होगी वहाँ तलक के इंसान, फरिश्ते, जिन, जानवर, दरख्त, पत्थर, पानी, हर चीज़ मुअज़्ज़िन के हक़ में कल क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला के हुज़ूर गवाही देगी कि इलाहल आलमीन ये इंसान तेरे नाम को बुलंद किया करता था, ये इंसान लोगों को खैर की दावत दिया करता था, मस्जिद की तलब बुलाया करता था। ये एक बात ही काफ़ी है मुअज़्ज़िन की मंजिलत को बताने के लिए, मुअज़्ज़िन के मर्तबे को वाज़ह कर देने के लिए, कोई मामूली रुतबा नहीं है। इन्ना अतवल अन्नास अअनाकन यौमल क़ियामा, क़यामत के दिन सबसे ऊंची गर्दन होगी, सबसे ज़्यादा शर्फ होगा, सबसे ज़्यादा इज्जत होगी। कैसी कैसी चीज़ें इसके हक़ में गवाही देंगी, कंकर गवाही देंगे, दरख्त गवाही देंगे, जानवर गवाही देंगे, पानी गवाही देगा। इसके खैर के मुतालिक अल्लाह तबारक व तआला के हुज़ूर ये तमाम चीज़ें सिफारिश करेगी। और इसी तरह ज़मीन भी गवाही देगी, अच्छाई की भी गवाही देगी, बुराई की भी गवाही देगी। अगर हमने इस ज़मीन पर सजदा किया होगा, ये ज़मीन हमारे सजदे की गवाही देगी। अगर हमने इस ज़मीन पर अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानी की होगी, तो ये ज़मीन कल क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला के हुज़ूर हमारी नाफरमानी की भी गवाही देगी। अल्लाह ने कहा इज़ा ज़ुलज़िलतिल अर्ज़ु ज़िलज़ालहा व अख़रजतिल अर्ज़ु अथक़ालहा व क़ाला अल इंसानु मा लहा यौमइज़िन तुहद्दिसु अख़बारहा बिअन्न रब्बका अवहा लहा। जब ज़मीन में ज़लज़ला आ जाएगा, ज़मीन अपना सारा बोझ अंदर से निकाल बाहर फेंकेगी, जितने ख़जाने उसमें मदफून हैं, जब से दुनिया चली आ रही है क़यामत तक जितने लोग उसमें मदफून हैं, उस सारे के सारों को निकाल कर बाहर फेंक देगी। इंसान परेशान हो जाएगा, वो ज़मीन से पूछेगा कि आज इसे क्या हो गया है, ये ऐसी हरकतें क्यों कर रही है, ये अपने अंदर का बोझ क्यों बाहर निकाल रही है। अल्लाह तबारक व तआला ने कहा यौमइज़िन तुहद्दिसु अख़बारहा, ये वो दिन होगा जिस दिन ज़मीन अपनी अंदर की खबरों को बयान करेगी। ये ज़मीन हम पर गवाह है, हम लोगों की आंखों से छिपते छिपाते इस ज़मीन पर जो अपना मुंह काला करते हैं, अल्लाह तबारक व तआला की जो हुदूद को पामाल करते हैं, ये ज़मीन कल क़यामत के दिन हमारे खिलाफ गवाही दे सकती है। और जो आदमी छिपते छिपाते या आलानिया तौर पर इस ज़मीन पर खैर का काम करे, तो फिर ये ज़मीन कल क़यामत के दिन हमारे हक़ में खैर का बाइस भी बन सकती है। तो फ़ैसला मेरे और आपके हाथ है, हम इस ज़मीन को अपने हक़ में खैर की गवाही देने वाला बनाएं या अपने खिलाफ अल्लाह तबारक व तआला के हुज़ूर शिकायत करने वाला बनाएं। इसी तरह हर इंसान से अल्लाह तबारक व तआला कल क़यामत के दिन खुद हिसाब लेगा, क़यामत के दिन हिसाब किताब के लिए अल्लाह तबारक व तआला किसी को नियाबत नहीं बख्शेगा, किसी को अपना नायब नहीं बनाएगा। आदमी तसव्वुर करे कि इलाहल आलमीन उस गज़ब में होगा जिस गज़ब के सामने अंबिया अलैहिस्सलाम कांप रहे होंगे, थर्रा रहे होंगे, जिस गज़ब के सामने जिब्रील अलैहिस्सलाम की गुफ्तगू की सकत नहीं होगी, उस गज़ब में इलाहल आलमीन हमसे हिसाब किताब लेगा, हमसे हमारे अमाल के मुतालिक बाज़ पुर्स करेगा। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने कहा मा मिनकुम मिन अहदिन इल्ला وسيكلمه الله يوم القيامة ليس بين الله وبينه ترجمان। नबी अलैहिस्सलाम ने कहा कि तुम में से जो आदमी होगा उसे कल क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला के हुज़ूर पेश किया जाएगा और अल्लाह उससे गुफ्तगू करेगा, और गुफ्तगू की कैफियत ये होगी कि अल्लाह के और बंदे के दरमियान में कोई गुफ्तगू करने वाला नहीं होगा, उनके दरमियान में कोई तर्जमान नहीं होगा, यहाँ की बात वहाँ पहुँचाने वाला, वहाँ की बात यहाँ पहुँचाने वाला नहीं होगा।
बंदे को सीधे अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर अपने आमाल पेश करने होंगे, अपनी गलतियों का, अपनी करतूतों का इजहार करना होगा। कोई बंदे के दरमियान में अल्लाह के दरमियान में तर्जमान नहीं होगा। इसी तरह जब सबसे पहले हिसाब अल्लाह तबारक व तआला लेगा तो उम्मत मुहम्मदिया का लेगा, और उम्मत मुहम्मदिया में सबसे पहले हिसाब गरीब मुहाजिरीन का होगा, फ़ुकरा का होगा। फ़ुकरा की बड़ी मंजिलतें हैं। नबी अलैहिस्सलाम ने कहा कि यदखुलुल फ़ुकरा जन्नत क़ब्ल अल अग़निया बिख़म्सी मिअति आमिन, कि गरीब लोग जन्नत में अमीरों से 500 बरस पहले दाखिल हो जाएंगे। तो ये गुरबत, अगर हम इस हालत में अल्लाह तबारक व तआला की शुक्रगुजारी करें, अल्लाह की फरमाबरदारी वाले काम करते रहें, और जो अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे मुकद्दर कर रखा है उससे राज़ी हो जाएं, तो ये 30 साल, 40 साल, 50 साल, 60 साल की ज़िंदगी के बदौलत अल्लाह तबारक व तआला कल क़यामत की जन्नत हमारे मुकद्दर कर देगा। और वो जन्नत भी इस तौर पर मुकद्दर बनेगी कि दूसरों से 500 बरस पहले उसे जन्नत में दाखिल कर दिया जाएगा, 500 बरस पहले। बाज़ उलमा ने इस तौर पर भी तरतीब दी है कि 500 बरस मेरे और आपकी ज़िंदगी के बरस नहीं होंगे, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला ने मैदान महशर के दिन की मकदार बयान फरमाई, फ़ियोम इनकाना मकदारुहु 50 अल्फ सना, कि उस दिन की मकदार 50,000 साल जितनी होगी। तो एक दिन 50,000 साल जितना होगा, और इस एक दिन से फिर आदमी 500 साल का हिसाब लगाए तो इतनी पहले फ़ुकरा कल क़यामत के दिन दूसरों के बिलमुकाबिल जन्नत में दाखिल हो जाएंगे। तो ये अल्लाह तबारक व तआला की जानिब से जहाँ गरीबों के लिए आजमाइश है, वहीं उनके लिए जन्नत कमाने का एक आसान ज़रिया है। आदमी जो मिले क़िनाअत वाली ज़िंदगी इख्तियार करे, अल्लाह का शुक्र बजा लाए, अल्लाह तबारक व तआला ने जो कुछ दे रखा है उससे रजामंदी का इजहार करे। कल क़यामत के दिन जब अल्लाह तबारक व तआला इंसान से हिसाब लेगा तो किस किस चीज़ का हिसाब होगा, किस किस चीज़ के मुतालिक पूछा जाएगा? तो सबसे पहले जो हिसाब होगा वो तौहीद और शिर्क का हिसाब होगा। ये इस दुनिया का सबसे बड़ा इंसाफ है, इस दुनिया का सबसे बड़ा जुल्म है। जो आदमी तौहीद पर होगा अल्लाह तबारक व तआला उससे तौहीद के मुतालिक सवाल करेगा, और जिसने तौहीद तर्क कर दी हो, अल्लाह को छोड़कर किसी और के लिए नजर नियाज करता हो, अल्लाह को छोड़कर किसी और के लिए अपना सर झुकाता हो, अल्लाह को छोड़कर किसी और से औलाद मांगता हो, किसी धागे पर अकीदा रखता हो कि वो मेरी ज़िंदगी बचाएगा, वो मुझसे परेशानियों को दूर करेगा, जो इंसान अल्लाह तबारक व तआला के खुसूसियात को फेर कर किसी और के लिए कर दे, अल्लाह तबारक व तआला के अफ़ाल में किसी और को शरीक कर दे, उसकी इबादतों का हक किसी और को दे दे, अल्लाह तबारक व तआला कल क़यामत के दिन इस मामले के मुतालिक इंसान से सवाल करेगा। तौहीद और शिर्क के मुतालिक सवाल होगा। वयौम युनादीहिम फयकूलु अइन शुरकाई अल्लज़ीना कुंतुम तज़्ज़ुमून, अल्लाह तबारक व तआला कहेगा कि हम इन मुशरिकों को बुलाएंगे, आवाज़ दी जाएगी, जब ये आएंगे इनसे कहा जाएगा अइन शुरकाई अल्लज़ीना कुंतुम तज़्ज़ुमून, तुम्हारे वो शरीक कहाँ हैं जिनके मुतालिक तुम्हारा एक गुमान था कि ये अल्लाह तबारक व तआला के मातहत हैं, ये अल्लाह तबारक व तआला के नायब हैं, इनकी भी इबादत की जा सकती है, ये भी कुदरत रखते हैं, ये भी परेशानियां दूर करते हैं, कहाँ हैं वो लोग जो तुम्हारे गुमान के मुताबिक अल्लाह तबारक व तआला के शरीक थे? अल्लाह तबारक व तआला इस चीज़ के मुतालिक लोगों से सवाल करेगा, इन पर फिटकार लगाएगा, और फिर इस पर उनका मामला आगे बढ़ेगा। और इसी तरह दुनिया में किए जाने वाले हर अमल के मुतालिक कल क़यामत के दिन सवाल होगा, और उसी में मेरी और आपकी ज़िंदगी की 5 अहम चीज़ों के मुतालिक सवाल होगा। नबी अलैहिस्सलाम ने कहा ला तज़ूलु क़दम इब्नि आदम यौम अल-क़ियामा मिन इंद रब्बी हत्ता युसअलु अन 5, इब्ने आदम के कदम अल्लाह तबारक व तआला के सामने से हिल नहीं सकते जब तक कि उससे 5 चीज़ों का सवाल न कर लिया जाए, जब तक इब्ने आदम 5 चीज़ों का जवाब न दे दे। 5 बातों के मुतालिक सवाल होगा, हर इंसान से होगा, और उन 5 की 5 चीज़ों का जवाब हम में से हर इंसान को देना होगा।
अब हम क्या जवाब देंगे ये हमारी ज़िंदगी तय करेगी। हम कल क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला के हुज़ूर क्या मुँह लेकर जाएंगे ये हमारी ज़िंदगी का अमल फ़ैसला करेगा, ये हमारी ज़िंदगी के अमल पर मुनहसर होगा। वो पाँच चीज़ें क्या हैं? नबी अलैहिस्सलाम ने कहा कि सबसे पहले उसकी उम्र के बारे में सवाल किया जाएगा, अन उम्री ही फीमा अफना, आदमी से उसकी उम्र के मुतालिक सवाल किया जाएगा कि उसने अपनी उम्र कहाँ गुजारी। इसी तरह व अन शबाबी ही फीमा अबलाह, उसकी नौजवानी के मुतालिक सवाल किया जाएगा, अल्लाह ने तुम्हें जवानी दे रखी थी, तुम्हारे जिस्म में कुव्वत थी, तुम्हारा दिमाग सही सालिम था, तुम बड़े काम कर सकते थे, अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हारी तबीयत में तहम्मुल दे रखा था, तुम क्या कुछ नहीं कर सकते थे, तुम कितनी इबादतें नहीं कर सकते थे, तुम कितने लोगों की मदद नहीं कर सकते, तुम कितनों तक हक नहीं पहुंचा सकते थे, तुमने अपनी जवानियों को कहाँ तबाह किया। जवानी के मुतालिक अल्लाह तबारक व तआला पूछेगा। और इसी तरह माल के मुतालिक सवाल होगा, कहाँ से कमाया, कहाँ गवाया। और इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला पूछेगा कि जो इल्म हमने तुम्हें दिया था उस पर तुमने कितना अमल किया और इस इल्म को कितनों तक पहुँचाया। नमाज का इल्म था, सदक़ात का इल्म था, वालिदैन के साथ एहसान का इल्म था, तौहीद व सुन्नत का इल्म था, इस इल्म पर तुमने कितना अमल किया और ये इल्म कितने लोगों तक पहुँचाया। ये सवालात अल्लाह तबारक व तआला कल क़यामत के दिन हम में से हर इंसान से करेगा। हमें ये तय करना है कि कल क़यामत के दिन अल्लाह के हुदूर जिस वक्त हमारे और अल्लाह के दरमियान में कोई तर्जमान नहीं होगा, कोई बात को यहाँ से वहाँ करने वाला नहीं होगा, हम किस मुँह से खड़े होंगे, अपनी जवानियों का क्या जवाब देंगे, अपने माल जिसे हम इसराफ में खर्च कर रहे हैं उसका क्या जवाब देंगे, अपने इल्म जिसे अल्लाह तबारक व तआला ने हमें अता किया है जिसकी बदौलत हम अल्लाह की इबादत कर सकते हैं, गुनाहों से बच सकते हैं, नेकियों में अपना मकाम बना सकते हैं, उसके मुतालिक हम क्या जवाब देंगे। हमें अल्लाह तबारक व तआला से इस सिलसिले में खैर की दुआएं करनी चाहिए और अल्लाह से डरते हुए खैर के मुआमलात में आगे बढ़ना चाहिए। और इसी तरह अल्लाह ने जो कुछ नेमतें इस दुनिया में हमें दे रखी हैं उन तमाम नेमतों के मुतालिक भी अल्लाह सवाल करेगा। मैंने तुम्हें नेमतें दी थी, ये ऐसी मिलने वाली चीज़ नहीं है। हमारे जिस्म का हर अज्व अल्लाह की जानिब से नेमत है, बाल नेमत है, चेहरा नेमत है, आँख नेमत है, कान नेमत है, दांत नेमत है, एक दांत में कीड़ लग जाए आदमी को पता चलेगा कि उसकी ज़िंदगी अजीरन हो गई। आवाज़ नेमत है, गला नेमत है, उसके जिस्म का हर हिस्सा नेमत है, हर हिस्सा। नाखून नेमत है, एक नाखून टूट जाए वो ये ढक्कन नहीं खोल सकता, नाखून टूट जाए वो अपने जिस्म को खुजा नहीं सकता। इस मौसम में हम यहाँ बैठे हैं, लोग बेचैन हैं गर्मी से, ठंडा पानी पी रहे हैं, पेट भर इफ्तार कर रहे हैं, दिल भर के सहर कर रहे हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने अमन व अमान की दौलत से नवाजा हुआ है, सुबह इत्मीनान के साथ बिस्तरों में उठ रहे हैं, अल्लाह तबारक व तआला की नेमतों में ज़िंदगी बसर हो रही है, बीवी बच्चों के साथ है, माँ बाप के साथ है, भाई बहन के साथ है, अल्लाह तबारक व तआला ने दोस्ती की जाल हमारे लिए हमवार कर रखी है। कितनी नेमतें अल्लाह ने हमें नहीं दी। हम ऐसे मौसम में यहाँ बैठे हैं जिस वक्त कई लोग ऐसे हैं जिनके सर पर छत नहीं है, जिस्म सही सालिम है, लोग अपने बिस्तर से उठ नहीं सकते, उठे तो बगैर वैसाखी के चल नहीं सकते, चले तो अपना मुआफ़िज़ ज़मीर अदा नहीं कर सकते, उनकी ज़बान अल्लाह तबारक व तआला ने उनसे ले ली, वो दुनिया की रंगीनी को देख नहीं सकते, वो अल्लाह का कलाम अपने कानों से सुन नहीं सकते, अल्लाह तबारक व तआला ने उनसे समाअत ले ली। कितनी नेमतों में हमारी ज़िंदगी नहीं बसर हो रही है। इन नेमतों के मुतालिक अल्लाह तबारक व तआला सवाल करेगा। लतुसअलुन्ना यौमइज़िन अनिन नईम, तुम ज़रूर बिज़रूर, ज़रूर ताकीद के साथ, लतुसअलुन्ना, लाम ताकीदी और नून ताकीद, दो मरतबा अल्लाह तबारक व तआला ने ताकीद दाखिल कर दी। लतुसअलुन्ना यौमइज़िन अनिन नईम, कि उस दिन तुम नेमतों के मुतालिक ज़रूर बिज़रूर पूछे जाओगे, तुमसे इन नेमतों का सवाल होगा। एक मरतबा अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम दो सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह तआला अलैहिम अजमईन के साथ किसी दूसरे सहाबी के घर तशरीफ़ ले गए और उनके सामने कुछ खाने की चीज़ें लाई गईं। नबी अलैहिस्सलाम ने उन चीज़ों को देखा, उन्हें चखा और आप अलैहिस्सलाम ने कहा कि तुमसे इस खाने के मुतालिक
इस नेमत के मुतालक कल क़यामत के दिन सवाल होगा कि तुमने इसे खाया, इस पर कितना शुक्र अदा किया, तुमने इसका कैसे इस्तेमाल किया। नबी अलैहिस्सलाम ने कहा कि तुम जब घर से निकले थे तो भूखे पेट निकले थे, अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हारा पेट भर दिया। कितनी नेमतें हमारे सामने नहीं हैं। एक लुकमा हमारे पेट में जाता है वो हजम नहीं होता कि अल्लाह तबारक व तआला दूसरा दस्तर हमारे सामने तैयार रखे हुए। कितनी नेमतें नहीं। नबी अलैहिस्सलाम के दौर में आप अलैहिस्सलाम सहाबा समेत पेट पर पत्थर बांधे ज़िंदगी बसर कर रहे थे। आप अलैहिस्सलाम के घर तीन तीन चांद तक, चार चार चांद तक, यानी दो महीने, ढाई महीने, तीन महीने तक चूल्हा जलता नहीं था। आपकी वैसी ज़िंदगी बसर हो रही थी। और हमारी ज़िंदगी कैसे बसर हो रही है? इन तमाम नेमतों के मुतालिक अल्लाह तबारक व तआला कल क़यामत के दिन इंसान से सवाल करेगा। और ये तो बात हुकूकुल इबाद में भी हुई और हिसाब की भी कुछ और बातें हुई। हिसाब में जब अल्लाह तबारक व तआला हुकूकुल्लाह यानी अपनी ज़ात के हुकूक के मुतालिक पूछेगा तो सबसे पहले नमाज के बारे में पूछेगा। नबी अलैहिस्सलाम ने कहा अव्वल मा युहासबु बिहिल अब्दु यौम अल क़ियामा अस्सलाह फइन सलहत सलहा साइरु अमली वइन फसदत फसद साइरु अमली। कल क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला जिस चीज़ के मुतालिक सबसे पहले बंदे से सवाल करेगा वो उसकी नमाज होगी। नमाज के मुतालिक सबसे पहले सवाल किया जाएगा। अगर ये नमाज दुरुस्त हो, बंदा नबी अलैहिस्सलाम के तरीक़े के मुताबिक खुशू खुजू के साथ ये नमाज अदा करने वाला हो और अपनी तमाम नमाजों पर पाबंद हो, नबी अलैहिस्सलाम ने कहा कि इसकी नमाज की वजह से इसकी ज़िंदगी के तमाम अमाल दुरुस्त माने जाएंगे। और अगर इस नमाज में खोट निकले, कमी निकले, बगैर सही नीयत के साथ अगर ये नमाज अदा करने वाला ना रहा हो या नबी अलैहिस्सलाम के तरीक़े के खिलाफ नमाज अदा करता रहा हो, नबी अलैहिस्सलाम ने कहा फसदत साइरु अमली, उस इंसान के सारे अमाल ज़ाय वो बर्बाद हो जाएंगे, उसके तमाम अमाल में नक्स तसव्वुर किया जाएगा। और हुकूकुल इबाद में अल्लाह तबारक व तआला जिस चीज़ का सबसे पहले सवाल करेगा वो खून होगा। खून के मुतालिक सवाल होगा कि किसने किसका खून ना हक बहाया है। हुकूकुल इबाद में सबसे पहले अल्लाह तबारक व तआला खून के मुतालिक सवाल करेगा। नबी अलैहिस्सलाम ने कहा अव्वल मा युक़्ज़ा बैनन नास यौम अल क़ियामा फिद्दिमा। अल्लाह तबारक व तआला बंदों के दरमियान में कल क़यामत के दिन सबसे पहले जिस चीज़ का फ़ैसला करेगा वो खून होगा। अब या तो खून एक कतरा निकले या गर्दन कट कर निकले, खून खून है। अल्लाह तबारक व तआला कल क़यामत के दिन खून के मुतालिक फ़ैसला करेगा। कुछ रिवायतें गर्दन के मुतालिक भी है कि जो मक़तूल होगा वो कातिल की गर्दन अपने हाथ में लेकर अल्लाह तबारक व तआला के हुज़ूर पहुँच जाएगा। और दूसरी जो मुजमल रिवायतें हैं उनमें ये बात भी शामिल है कि अगर किसी ने ना हक किसी का खून बहाया हो, चाहे ज़्यादा या कम, अल्लाह तबारक व तआला क़यामत के दिन उसके मुतालिक उनके दरमियान में फ़ैसला करेगा, उनका हिसाब किताब करेगा। इसलिए कि ये खून कोई हल्की बात नहीं है। नबी अलैहिस्सलाम ने कहा मन सल्ला सलातना वस्तक़बला क़िबलतना व अकला ज़बीहतना फ़ज़लकल मुस्लिम अल्लज़ी लहू ज़िम्मतुल्लाहि व ज़िम्मतु रसूलिही। आप अलैहिस्सलाम ने कहा जो हमारी तरह नमाज पढ़े, हमारे क़िबले की तरफ रुख करे, हमारा ज़बीहा खाए, वो मुसलमान हैं। अल्लज़ी लहू ज़िम्मतुल्लाहि व ज़िम्मतु रसूलिही, जिसे अल्लाह और उसके रसूल की पनाह हासिल है, वो अल्लाह और उसके रसूल की पनाह में है, उनके ज़िम्मे में है। फ़ला तुग़फ़िरुल्लाह फ़ी ज़िम्मती, खबरदार रहो अल्लाह की पनाह को कभी ना तोड़ो। जो आदमी ना हक किसी मुसलमान का खून बहाए, गोया के उसने अल्लाह की पनाह तोड़ दी, जिसे अल्लाह तबारक व तआला ने अमनो अमान अदा कर रखा था, इसने अल्लाह तबारक व तआला के ख़िलाफ़ उस इंसान के अमनो अमान को तहस नहस कर दिया। नबी अलैहिस्सलाम ने एक और रिवायत में कहा कुल्लुल मुस्लिमे अलल मुस्लिमे हरामुन मालुहु व इर्दुहु व दमुहु। एक मुसलमान का दूसरे मुसलमान पर माल हराम है,
उसकी इज्जत हराम है, उसका खून भी हराम है, हराम है। कोई इंसान किसी इंसान का खून नहीं बहा सकता। नबी अलैहिस्सलाम ने काबतुल्ला को देखा, काबतुल्ला से कहा कि तुम्हारी क्या शान है, तुम्हारी क्या अजमत है और तुम्हारी क्या हुरमत है। लेकिन एक मुसलमान की ज़िंदगी की इज्जत उसकी हुरमत तुमसे भी कहीं ज़्यादा है। ये तो मुसलमान की बात हुई। जो गैर मुस्लिम हो, हमारी शरीयत ना हक उसका खून बहाने की भी इजाज़त नहीं देती। अल्लाह ने कहा वमन قتل نفسا بغير نفس او فساد في الارض فكانما قتل الناس جميعا। अल्लाह ने कहा जो आदमी बगैर हक के किसी को मार दे या जमीन में फसाद फैलाए, अमन व अमान को तहस नहस कर दे, तबाह व बर्बाद कर दे, तो इस इंसान ने सारी इंसानियत के कत्ल बराबर जुर्म किया। गोया कि इसने इस कदर गंदी हरकत कर दी कि इसने सारी दुनिया को मार दिया। इसने अखलाक के खिलाफ काम किया, इसने एक ऐसी जान को मार दिया या ऐसी जान को नुकसान पहुंचाया जिसे नुकसान पहुंचाने का इसे कोई हक नहीं था। तो कल क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला हुकूकुल इबाद में सबसे पहले खून का फैसला करेगा। हमें इस दिन के लिए तैयार रहना चाहिए, हमें देखना चाहिए कि हमने आगे क्या कुछ भेज रखा है। अल्लाह तबारक व तआला ने कहा या अय्युहल लदीना आमनु तक्कुल्लाह वल्तंदुर नफ्सु मा क़द्दमत लिगद। ए लोगों जो ईमान लाए हो, अल्लाह तबारक व तआला से डरो और देखो कि तुम में से किसने कल के लिए क्या कुछ आगे भेज रखा है। हर नफ्स देख ले, हर इंसान अपना जायजा ले कि मैंने कौन सा अमल किया, मेरा कौन सा अमल कल क़यामत के दिन मुझे किस हाल तक पहुंचाएगा, मैंने कितने अच्छे अमाल किए, मैंने कितने बुरे अमाल किए। आदमी अपना मुहासबा करे, अपना जायजा ले। क्यों जायजा ले? इसलिए जायजा ले कि अगर वो हिसाब आज खुद का ना कर ले तो कल क़यामत के दिन फिर अल्लाह तबारक व तआला उसका हिसाब करेगा। इसीलिए उमर बिन खत्ताब रदी अल्लाह तआला कहा करते थे, क्या कहते थे, हासिबू अनफुसकुम क़बल अन तुहासबू। लोगो, तुम्हारा हिसाब किए जाने से पहले खुद का हिसाब कर लो, तुमसे बासपुरस होने से पहले खुद से बासपुरस कर लो। तुम इससे खुद की गत क्या है जान सकते हो, तुम कितना पानी में हो अंदाजा लग जाएगा। फिर उसके बाद हम अपनी हालत को बेहतर बनाने की फिक्र करेंगे, कोशिश करेंगे। तो हम में से हर आदमी को खुद का मुहासबा करना चाहिए कि हमने कल क़यामत के दिन खुद के लिए क्या कुछ आगे भेज रखा है। और कल क़यामत के दिन इस हिसाब के मामले को आसान करने के लिए सबसे बड़ी मुआविन चीज़ क्या होगी, हमें क्या करना होगा, सिफारिशियों का इंतज़ार या दुनिया में सिफारिशियों को तलाश करना पड़ेगा? क्या करना पड़ेगा, कौन हमारा बेड़ा पार लगाएगा? बस अल्लाह तबारक व तआला की रहमत है, उसके अलावा इन सख्त माहौल से हमें कोई नहीं बचा सकता। कोई क्या बचाएगा? अल्लाह के नबी अंबिया अलैहिस्सलाम डरते होंगे, अंबिया अलैहिस्सलाम डरते होंगे, वो अपना दामन छुड़ा रहे होंगे, कह रहे होंगे नफसी नफसी, आज इस कदर वहशतनाक माहौल है कि अल्लाह तबारक व तआला मुझे बचा दे वो मेरे लिए काफ़ी है। अंबिया अलैहिस्सलाम कहेंगे नफसी नफसी, मेरी जान मेरी जान, कहीं वो हलाक ना हो जाए, कहीं अल्लाह तबारक व तआला इस जान के खिलाफ फैसला ना कर दे। कौन कहेंगे? अंबिया अलैहिस्सलाम कहेंगे। तो जब अंबिया अलैहिस्सलाम की यह हालत होगी तो कौन से पीर, कौन से फकीर, कौन से मलंग, कौन से फलंग जो आएंगे और हमें अपना दामन खींच कर जन्नत में दाखिल करवा देंगे? नहीं, एक ही रास्ता है, वो रास्ता है अल्लाह तबारक व तआला से दुआए खैर। आदमी दुआए खैर करे। नबी अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला से बहुत ज़्यादा आसान हिसाब की दुआएं किया करते थे। अम्मा आयशा रदी अल्लाह तआला अन्हा रवी हदीस हैं, आप क्या कहती हैं कि नबी अलैहिस्सलाम ये दुआ करते थे कि अल्लाहुम्मा हासिबनी हिसाबन यसीरा। कौन कर रहे हैं? नबी अलैहिस्सलाम कर रहे हैं। क्या दुआ कर रहे हैं? अल्लाहुम्मा हासिबनी हिसाबन यसीरा, इलाहल आलमीन कल क़यामत के दिन मेरा हिसाब आसान कर दे, मुझसे सवालात आसान कर दे, हिसाब किताब में मुझ पे सख्ती न बरत।
ये नबी अलैहिस्सलाम की दुआ हो रही है। अल्लाह तबारक व तआला मेरी और आपकी तो इससे हिफाजत ही करे। हमारी क्या गत है हम जानते हैं। आज हमारे जिस्म में इतने गुनाह भरे हैं कि मोहम्मद बिन वासे रहमतुल्लाह अलैह ने कहा था कि लौ काना फिज़्ज़म्बि रीहुन मा जलसा इलैया अहद, अगर गुनाह में बदबू होती तो एक आदमी भी मेरे करीब नहीं बैठता। आज हम में से हर इंसान की यही गत है। कितने गुनाह नहीं है जो हमारे और अल्लाह के अलावा कोई नहीं जानता। ये तो हम पर अल्लाह तबारक व तआला का एहसान है कि उसने हमारे गुनाहों पर पर्दा डाल रखा है, जिसकी वजह से हम आपस में मोहब्बत कर रहे हैं, हमारे इज्जत का चेहरा बरकरार है, हमारी माओं के आँचल में हम उठते हैं बैठते हैं। वगरना हमारे अंदर की बातें सबको पता चल जाए तो हमारी माँ हमें घर से हकाल दे, हमारा भाई हमारा चेहरा ना देखे। हम में से हर आदमी की यही हालत है। तो जब हमारी ये हालत है तो हमें क्या करना चाहिए? जब हम अपने भाई से अपने गुनाहों के सामने आने की वजह से शर्माने लग जाएंगे, तो जब हमारे यही गुनाह अल्लाह तबारक व तआला के सामने आएंगे तो उस वक्त क्या हालत होगी? तो उस दिन के इस माहौल में साबित कदमी के लिए और आसानी के लिए मुझे और आपको क्या करना पड़ेगा? दिन रात अल्लाह तबारक व तआला से दुआएँ करनी पड़ेगी। क्या दुआएँ करनी हैं? अल्लाहुम्मा हासिबनी हिसाबई यसीरा, अल्लाहुम्मा हासिबनी हिसाबई यसीरा। क्या दुआ है? अल्लाहुम्मा हासिबनी हिसाबई यसीरा। इलाहल आलमीन कल क़यामत के दिन मेरा आसान हिसाब फरमाना। तो यहाँ तक तो जो बातें थी वो हिसाब किताब के मुतालिक बातें थी। आगे मीज़ान के मुतालिक कुछ गुफ्तगू है और इसी तरह हौज़े कौसर के मुतालिक गुफ्तगू है, लेकिन हम चाहेंगे कि आज इतनी ही बातें रोक दी जाएं। कल के दर्स में इंशाल्लाह इन दोनों मौजूआत पर गुफ्तगू करते हुए अपनी बात को फिर हम आगे बढ़ाएंगे। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि इलाहल आलमीन मैदान महशर की तमाम सख्तियों से हमारी हिफाजत फरमाना। इलाहल आलमीन मैदान महशर में हमें तेरे अर्श के साए में जगह नसीब फरमाना। इलाहल आलमीन जब हम तेरे सामने पेश हों तो तेरी रहमतों के हम मोहताज हैं, हम पर तेरी रहमतें नाजिल फरमाना। इलाहल आलमीन हमारा हिसाब आसानी से मुकम्मल कर देना। इलाहल आलमीन हमें उन लोगों में शामिल कर दे जो बग़ैर हिसाब किताब जन्नत में दाखिल कर दिए जाएँ। इलाहल आलमीन हमें तो उन लोगों में शामिल कर दे जिनकी तादाद 70,000 है। इलाहल आलमीन तो हमें उन लोगों में शामिल कर दे जो नबी अलैहिस्सलाम के बशारतों के हकदार हैं। इलाहल आलमीन इस बाबरकत महीने और इस बाबरकत आशरे में जो कुछ नाक़िस इबादतें हमसे हो रही हैं उसे शर्फ़ कबूलियत से नवाज़, हमसे होने वाली कमियों को दरगुजर फरमा दे। इलाहल आलमीन हमें क़द्र जैसी अजीम नेमत से नवाज़ दे और क़द्र की रात इबादतों को अहसन अंदाज में अदा करने वाला बना और हमारे हर छोटे बड़े अमल को कबूलियत से नवाज़ दे, हमारी हर छोटी बड़ी ख़ता को दरगुजर फरमा दे। आमीन। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। मस्जिद इबादुर्रहमान के प्लेटफार्म से होने वाली दावत व तबलीग के मिशन को आगे बढ़ाने में हमारा भरपूर साथ दें। इल्म व अमल से नाता जोड़ने के लिए अहले इल्म से जुड़ें। मस्जिद इबादुर्रहमान के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और आगे शेयर करना हरगिज़ ना भूलें। फ़जज़ाकुमुल्लाहु।